नमस्कार, मैं डॉक्टर रोहित कुमार अपने होम्योपैथिक चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं ओनर हूं राज होम्योपैथिक मल्टी स्पेशलिटी क्लिनिक लखनऊ में। और जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, इस समय सर्दी जुकाम बुखार काफ़ी फैला हुआ है और हर कोई सर्दी जुकाम से पीड़ित है इस समय, क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है और ये अलग तरीके का इन्फ्लुएंज़ा इस समय हाई पावर का फैला हुआ है। तो इसमें कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ जो बहुत अच्छी वर्क करती हैं, उसमें जैसे इस समय गर्मी आ गई हैं, तो इस समय आर्सेनिक 30 का वर्क अच्छा रहता है। इसको रोगी सुबह दोपहर शाम रात ले सकता है। अगर गर्मियों में जुकाम हो रहा है, जुकाम खांसी हो रहा है, तो आर्सेनिक 30 सुबह दोपहर शाम ले सकता है। एलियम सीपा ले सकता है अगर सर्दी जुकाम हो, जुकाम नाक बह रही हो, आँखों से भी पानी आ रहा हो, छींकें आ रही हों, एलियम सीपा ले सकता है। अगर रोगी चिड़चिड़ा हो गया है जुकाम के साथ, तो नक्सोमिका 200 की 3 डोज ले सकता है 15-15 मिनट में। आर्सेनिक 30 इस समय काफ़ी अच्छा वर्क करती है। रोगी बेचैन हो, चिड़चिड़ा हो रहा हो और जुकाम खांसी हो, फीवर भी अगर आ रहा हो, तो आर्सेनिक 30 ही आप दीजिए। दिन में 4 या 5 बार, हर 2-3 घंटे में उसको रिपीट कर सकते हैं। अगर जुकाम के शुरुआती लक्षण हों, जैसे शुरुआती हो रहा हो, जैसे सर्दी जुकाम शुरुआत का हो, तो एकोनाइट 30 की 3 खुराक दे सकते हैं और उसके बाद आप आर्सेनिक चला सकते हैं, आर्सेनिक 30 पावर की। जैल्सीमियम 201 दवाई है, जिसमें रोगी जुकाम खांसी के साथ बहुत सुस्त पड़ जाता है, प्यास नहीं लगती है, लेटे रहने की इच्छा होती है, शरीर टूटता है, तो जैल्सीमियम 30 भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर जुकाम शुरुआती हो रहा हो, तो जैसा कि मैंने बताया, जुकाम शुरुआत में आप एकोनाइट शुरू कर सकते हैं। नहीं तो अगर वो नहीं वर्क करते तो आप इन्फ्लुएंजिनम 200 पावर की 3 खुराक लेके तब अपनी आर्सेनिक एल्बम चला सकते हैं। इन्फ्लुएंजिनम 200 शुरुआत में देने से काफ़ी जल्दी जुकाम का पीरियड कम हो जाता है। और अगर जैसे मरीज़ रेस्ट डिज़ायर चाहता हो, आराम करना चाह रहा हो, मोशन से उसकी तकलीफ़ बढ़ रही हो, चलने फिरने से उसको दिक्कत हो रही हो, तब उसको ब्राइनिया अल्बा 30 पावर की चला सकते हैं सुबह दोपहर शाम। अगर रोगी थोड़ा थुलथुला हो, मोटा हो, ओबीस हो और नहाने के बाद से उसको जुकाम शुरू हुआ हो, ठंडी लग गई हो, तब कैलकेरिया कार्ब 200 पावर की उसको दे सकते हैं। अगर रोगी को बार बार जुकाम होने की प्रवृत्ति हो गई हो, हर मौसम बदलता हो, उसमें जुकाम हो रहा हो, हर 3-4 महीने में जुकाम हो रहा हो, तो ट्यूबरकुलाइनम 200 पावर की दवाई 1 डोज दी जा सकती है बाकी दवाइयों से पहले। अगर रोगी को बार बार जुकाम खांसी बार बार जल्दी 1-2 महीने में हो रहा हो तब। खांसी के साथ अगर जुकाम हो, उसमें पल्सटीला 30 भी यूज़ किया जा सकता है। बलगम साफ़ ना होना छाती का और स्वाद समस्या हो जाए, स्वाद ना मिले मुंह को, तब पल्सटीला 30 दी जा सकती है। छाती में अत्यधिक कफ रहे, खड़खड़ की आवाज़ आए रोगी के छाती से, बलगम ना निकल पा रहा हो, उसमें एंटीमोनियम टार्ट 200 यूज़ कर सकते हैं आप। 3 डोज दीजिएगा और अगले दिन फिर 3 डोज देनी है 15-15 मिनट के इंटरवल में। कफ का मुश्किल से निकलना, दमा जैसा लगे खांसी के साथ, उसमें बेलाडोना भी दी जा सकती है। और अगर बुखार भी आ रहा हो उसको, तो बेलाडोना 30 दी जा सकती है, 200 में भी दी जा सकती है। खांसी बहुत तेज़ हो, रात को ज़्यादा आए, तब ड्रोसेरा 200 आप उस समय दे सकते हैं, रात को सोने से पहले। अगर रात को ही खांसी ज़्यादा तीव्र आ रही हो, तो ड्रोसेरा 200 आप दे सकते हैं। खांसी के साथ उल्टी का होना, तो उस समय आप इपिकाकुआना 200 की 3 डोज दे सकते हैं। अगर खांसी के साथ उल्टी हो, खांसी में बलगम जम रहा हो और ख़ास तौर पर खांसी के साथ अगर उल्टी हो रही हो, खाना देख के जी मिचली करे, जी मिचलाने के साथ उल्टी भी हो जाए, तो इपिकाकुआना 230 में 3 डोज उसकी दे सकते हैं। अगर वेदर चेंज की वजह से कफ हुआ हो, कोई भी वेदर चेंज हुआ हो, खांसी आए, उसमें रूमेक्स 200 सुबह दोपहर शाम रात चला सकते हैं। मौसम बदलते ही, जैसे सर्दी से गर्मी आना, गर्मी से सर्दी जाना, बारिश हो जाना, तो रूमेक्स 200 सुबह दोपहर शाम रात आप चला सकते हैं।
कोल्ड ड्रिंक्स की वजह से अगर खांसी आए, ठंडी कोल्ड ड्रिंक पी ली हो, उसमें आर्सेनिक 30 सोराइनम दे सकते हैं। आर्सेनिक 30 रिपीट कर सकते हैं, सोराइनम को आप रिपीट नहीं कर सकते हैं। उसकी 1 डोज देनी पड़ेगी या 3 डोज 15-15 मिनट में आपको देनी पड़ेगी। आवाज़ का बैठ जाना, गले में बलगम अटकना, ठीक है, जैसे आवाज़ अटक रही हो, खराश हो रहा हो, गले में दर्द हो रहा हो, खांसते खांसते दर्द होने लगे, तो उसमें आप हीपर सल्फ यूज़ कर सकते हैं 3 डोज 15-15 मिनट में 200 पावर की। अगर गले में दूसरी एक दवाई है, अगर गले में दर्द हो रहा हो जुखाम के साथ, तो उसमें फास्फोरस आप दे सकते हैं। अगर गले में बलगम तार की तरह खींचता है व गले में बलगम चिपकने की प्रवृत्ति हो, जैसे ऐसे खराश रहा है मरीज और तार जैसा बलगम आ रहा हो, रस्सी के जैसा चिपचिपा, तो उसमें काली कार्ब 200, काली बाइक्रोमिकम 200, इन दोनों में से कोई एक दवा आप यूज कर सकते हैं। भीगने के बाद अगर जुखाम हो जाए तब उसमें आप पल्सटीला 1 mg की 3 डोज आप ले सकते हैं, या रेस्टॉक्स 200 सुबह दोपहर शाम आप चला सकते हैं। खांसते हुए सिर में दर्द होना, उसमें आप बेलाडोना भी यूज़ कर सकते हैं 1000 पावर की। अगर खांसी के साथ फीवर भी आ रहा हो तो बेलाडोना 1000 पावर आप 3 डोज ले सकते हैं 15-15 मिनट में। रात को ही खांसी आना, उसमें हायोसाइमस है, ड्रोसेरा है, इन दोनों में से कोई एक दवाई यूज कर सकते हैं। शरीर में दर्द, खांसी, जुखाम, लेटे रहना, सुस्ती, प्यास ना हो, जैल्सीमियम 30 ले सकते हैं हर 2 या 3 घंटे में। तो इस समय जैसे प्रमुख दवाइयां हैं आर्सेनिक एल्बम, एलियम सीपा, जैल्सीमियम। अगर खांसी जुखाम के साथ बुखार भी है तो बेलाडोना भी आप 3-4 डोज ले सकते हैं उसकी। बाकी इन दवाइयों से बहुत जल्दी आराम मिलता है। शुरुआत इन्फ्लुएंजिनम 200 से कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी दवाई है। वो वायरस का जो है टाइम ड्यूरेशन को कम कर देती है और अच्छा रिज़ल्ट आता है। अगर कोई दिक्कत रहती है इसके बाद भी तो आप हमसे या अपने निजी डॉक्टर से, होम्योपैथिक डॉक्टर से आप संपर्क कर सकते हैं, या हमको भी आप कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।